The next topic, or the first topic rather, we're going to start with. The topic is, as I said earlier, no to terrorism. Why ISIS is un-Islamic? Why the killing of innocent human beings is un-Islamic? How oppression can lead to radicalization? ये हमारा टॉपिक रहेगा. इस उन्वान के ऊपर जो बात करेंगे वो जनाब जैद पटेल. जैद पटेल जो हैं वो फाउंडर ट्रस्टी हैं इस्लामिक इंफॉर्मेशन सेंटर मुंबई, और वो चेयरमैन हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर है ऑफ आई प्लस टीवी. हाउ मेनी ऑफ यू आउट हियर हैव हर्ड ऑफ आई प्लस टीवी? ओके, देयर इज अ साइजेबल सेक्शन, माशाल्लाह. सो दिस टॉपिक विल बी बेसिकली गो इनटू द वेरियस मिसकंसेप्शंस दैट आर देयर, एंड दिस इज आल्सो गोइंग टू बी an effort on the part of All India Dawa Centers Association to de-radicalize. What do I mean by that? That we as a community, at times, we have to raise a hand. We have to come forth and deal with the challenges that face the community, deal with the problems that come before us. So a de-radicalization series, ongoing series, hamare ye programs continuously chalte rahenge. So this program today is one of such programs. To deal with extremism and to stop extremism, all kinds of extremism. So I request Brother Zaid Patel to please cover the topic. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala ahlihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Qala ta'ala fi kalamihi al-majid, man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. My dear brothers, ancestors, میرے بھائیوں اور بہنوں, respected guests and organizers, آپ سب کا میں استقبال کرتا ہوں. ہمارا موضوع ہے ٹیررزم, آتنکواد, خاص طور سے ہم آئسس, جسے اسلامک اسٹیٹ آف عراق اینڈ سیریا کہا جاتا ہے, اس کے بارے میں دیکھیں گے کہ کیسے یہ اسلامک ہے یا ان اسلامک ہے. سب سے پہلے ہم آگے بڑھیں, ایک بنیادی بات سمجھنا بہت ضروری ہوگا. یہ کیا ہے؟ بوٹل آف واٹر, یہ پانی ہے. اب مان لیجئے کہ اگر یہ پانی کی بوٹل میں تھوڑی مٹی چلے جائے تو ہم لوگ کیا کہیں گے اسے؟ پانی ہی کہیں گے, تھوڑا مٹی چلے گئی, پھر بھی پانی ہی ہے. لیکن مان لیجئے کہ اگر اس پانی کی بوٹل میں تھوڑا پاورفل زہر ڈال دیا جائے تو کیا اس کے بعد ہم اسے پانی کہیں گے؟ ہم کہیں گے یہ لو پانی, یہ لو پانی کہنا صحیح ہوگا؟ یا کوئی اگر میڈیا اسے پبلسائز کرے یہ پانی ہے تو کیا یہ کہنا صحیح ہوگا؟ تو پھر انصاف کی بات یہ ہے کہ اسے زہر کہنا ہوگا. صحیح بات, سچی بات یہ ہے اسے زہر کہنا ہوگا. دس کین نو لانگر بی ریفرڈ ایز واٹر, یہ پانی نہیں ریفر کیا جا سکتا, اسے زہر کہنا ہوگا. اب یہاں صحیح بات کیا ہے کہ ایک سو کالڈ اسلامک اسٹیٹ آ رہا ہے اور کئی سارے ایسے کام کر رہا ہے جو بیسک اسلامک ٹیچنگز کے خلاف جا رہا ہے, جو بیسک بنیادی ٹیچنگز کے خلاف جا رہا ہے, اور جو اسلام نے ایک انسان کی ویلیو سکھایا ہے, جو اسلام نے ایک جان کی ویلیو سکھایا ہے, جو اسلام نے ظلم کے خلاف تعلیم دی ہے, وہ ساری تعلیمات کو بریک کر کے ایک پرٹیکولر ایسی انڈرسٹینڈنگ ان دا نیم آف اسلام لائی گئی ہے جسے وہ لوگ اسلام کے نام میں پریزنٹ کر رہے ہیں ڈے اینڈ نائٹ, اور جو چیز پروموٹ کی جا رہی ہے اور جو چیز کیری فارورڈ کی جا رہی ہے اور جس سے لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اسلام یہ سکھاتا ہے. تو ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ یہ اصل میں اسلام ہے یا نہیں ہے. تو دیکھنے کے لیے آئیے ہم کمپیئر کرتے ہیں جو آئسس کا کام ہے اور جو اسلام کی تعلیمات ہے, اسلام کی ٹیچنگس ہے اور آئسس کے ایکشنز ہیں. اب اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں, ایک بہت پاپولر مسکنسیپشن بہت سارے مسلمس کے ذہن میں ہے. وہ کہتے ہیں یہ سب تو میڈیا کے ذریعے ہی تو سنا ہے ہم نے کہ آئسس ایسی ہے ایسی ہے, یہ میڈیا کے ذریعے سنا ہے. اب ہوا یہ ہے کہ بہت سارے کیسز میں مسلمس نے یہ دیکھا کہ میڈیا نے ایک آنیسٹ رول, ایک انصاف والا رول نہیں پلے کیا. کئی کیسز میں
मुस्लिम पॉपुलेशन ने आमतौर पर यह देखा कि मीडिया ने जो एक अनप्रेजुडिस रोल प्ले करना चाहिए था, जो उन्हें एक सही इंफॉर्मेशन सिर्फ लोगों तक पहुंचाने का काम करना चाहिए था, लेकिन वैसा पूरी ऑनेस्टी से हर बार नहीं हुआ, जिसकी वजह से एक परसेप्शन मुस्लिम कम्युनिटी में कहीं पैदा हुआ। इसी वजह से जब आईसिस के बारे में भी इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंची कि आईसिस ये कर रहा है, तो एक पहले फर्स्ट थॉट यही होता है कि ये आईसिस जो कर रहा है, ये चीज क्या सचमुच हो रहा होगा या बस रिपोर्टिंग है, उनके नाम में बस बताया जा रहा है, जस्ट प्रोपेगेंडा है, तो कहीं एक डिस्काउंटिंग फैक्टर माइंड में आने लगा। लेकिन ब्रदर्स, एक्चुअली अगर हम देखें कि आईसिस का केस डिफरेंट है, क्यों डिफरेंट है, उसके कुछ फैक्टर्स हैं। फर्स्ट फैक्टर यह है, आईसिस एक मीडिया में एक्टिव ऑर्गेनाइजेशन है, या उसे एक्टिव रखा गया है या होने का मौका दिया गया है। आप देखेंगे उनका खुद का अपना ऑफिशियल न्यूज लेटर है जो इंटरनेट पर रिलीज होता है, दबीक नाम का। हम देखते हैं कि उनकी बहुत सारी वीडियोस रूटीनली रेगुलरली रिलीज होती है, और समहाउ वो चीज़ रुकती नहीं है। समहाउ जो बैन होनी चाहिए थी वो बैन नहीं होती, बल्कि ऑफिशियली बहुत ज़माने तक चलती रही, और बहुत ज़माने तक बहुत ही कॉमन और ओपनली चलती रही। फिर कुछ रिस्ट्रिक्शंस भले ही लगाए गए, फिर भी इट्स इंश्योर्ड दैट ये वीडियोस कॉमनली अवेलेबल रहे। देयर इज सम रीज़न बिहाइंड दिस। तो हम देखते हैं कि अगर उनके बारे में ये सब झूठी बातें थी तो उन्हें बोलना चाहिए था, कहीं कुछ कहना चाहिए था कि हम लोगों के बारे में गलत बात इंफॉर्मेशन फैलाई जा रही है, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा। बल्कि उनके ऑफिशियल स्टेटमेंट्स, उनके ऑफिशियल मैगजीन, उनके ऑफिशियल वीडियोस वगैरह में ये सारी चीजें जो हम आज बात कर रहे हैं ये ओपनली की जा रही है। तो अब ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, हम लोग ये चीज को एक बहुत ही सही तौर पर, बहुत ही एक अनप्रेजुडिस अंदाज में हम एनालाइज कर रहे हैं कि व्हाट इज द फैक्ट, सिचुएशन की हकीकत क्या है। इस्लाम ने तो ये सिखाया है कि हर इंसान के साथ इंसाफ होना चाहिए। कुरान की आयत है सूरह मायदा सूरह 5 आयत नंबर 8, वला यजरिमन्ना शनआनु कौमिन अला अल्ला तअदिलू इदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़्वा। किसी भी कौम की दुश्मनी तुम्हें नाइंसाफी और जुल्म करने पर ना ले जाए, इंसाफ करो, ये तकवा के करीब है, ये बेसिक है तकवा का, बेसिस है तकवा का, तकवा का रिक्वायरमेंट है। तो हम देखते हैं इस्लाम ने यह सिखाया कि अगर किसी कौम के साथ तुम्हारी दुश्मनी है तो दुश्मनी में भी तुम जुल्म मत करना, तुम नाइंसाफी मत करना। कुरान की आयत है सूरह निसा की सूरह 4 आयत नंबर 135, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया खड़े हो जाओ ए ईमान वालों इंसाफ के लिए, गवाह बनकर, चाहे खुद के खिलाफ क्यों ना खड़ा होना पड़े, चाहे अपने खुद के माँ बाप के खिलाफ क्यों ना खड़ा होना पड़े, चाहे रिश्तेदार के खिलाफ क्यों ना खड़ा होना पड़े, चाहे अमीर के खिलाफ या चाहे गरीब के खिलाफ। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, इट्स रिकॉर्डेड इन मुस्नद अहमद, ऑथेंटिक चेन ऑफ नरेशन है। उन्होंने कहा इत्तकु दावतल मज़लूम व इन काना काफिरन, मज़लूम की बद्दुआ से बचो चाहे वो कोई गैर मुस्लिम ही क्यों ना हो। व इन काना काफिरन, क्लियर वर्ड्स है, चाहे वो कोई गैर मुस्लिम ही क्यों ना हो। ऐसा नहीं है कि मुस्लिम के साथ इंसाफ, कोई नॉन मुस्लिम है उसके साथ इंसाफ नहीं करो तो भी चलेगा। क्लियरली दिया हुआ है चाहे वो कोई गैर मुस्लिम क्यों ना हो, क्योंकि उसके मज़लूम और अल्लाह के बीच में कोई पर्दा नहीं होता, कोई बैरियर नहीं होता। तो मेरे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, हम देखते हैं कि इस्लाम ने तो ये सिखाया कि किसी पे जुल्म नहीं होना चाहिए, किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं होनी चाहिए, सबके राइट्स दिए जाने चाहिए, सबके साथ इंसाफ होना चाहिए, ये इस्लाम की टीचिंग है। इस्लाम ने तो ये सिखाया है कि एक इंसान की जान की वैल्यू होनी चाहिए, और वैल्यू वाली हद आयत तो बहुत पॉपुलर है, बहुत कॉमन है। एंड आई एम ग्लैड कि सारी जो परेशानियाँ आती है इसके अंदर कई सिल्वर लाइनिंग्स भी होती है। कई बार ऐसा होता है कि बहुत से लोग जो हमसे बात नहीं करते हैं, जो समझने की कोशिश नहीं करते हैं, आज वो बात कर रहे हैं। आज ये कुरान का वर्स बहुत कॉमन हो गया है। मैं समझता हूँ शायद ही कोई ऐसा एक लिटरेट पर्सन होगा जो वेल रेड होता है, जिसे इस आयत के बारे में नहीं पता है। ये आयत में क्या आता है, सूरह मायदा सूरह 5 आयत नंबर 32। और मैं आप सबको भी इनकरेज करूँगा कि हम सबको ये आयत पता होनी चाहिए, हमें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना चाहिए, जिसमें दिया हुआ है मन कतल नफसन बग़ैरी नफसन और फसादिन फिल अर्द फकअन्नमा क़तल अन्नास जमीअ। किसी ने अगर एक जान का कत्ल किया, सज़ा के तौर पर नहीं, जो क्राइम्स की सज़ा के तौर पर दी जाती है एज अ स्टेट, वो एक अलग बात है, लेकिन अगर ऐसे कोई एक मासूम जान का कत्ल हो तो फकअन्नमा क़तल अन्नास जमीअ, ऐसा है जैसे सारे के सारे इंसानों का कत्ल कर दिया। एक जान का कत्ल करना ऐसा है जैसे सारे इंसानों का कत्ल कर दिया। और गौर करिए, ये सारी आयतें जो आती है, जो सारी हदीसें इस टॉपिक पर है, नफसन, इसके अंदर वर्ड नफ्स आता है, मतलब पर्सन। इसके अंदर ये नहीं कहा गया है मुस्लिमन, मुस्लिम का कत्ल किया, ये नहीं कहा गया किसी भी जान का कत्ल किया जाए, चाहे वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, ये हम सब के लिए बहुत दर्द और तकलीफ की बात है।
तो ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, हम ये देखते हैं कि किसी एक जान का कत्ल कर दिया गया, ऐसा है जैसे सारे इंसानों का कत्ल कर दिया गया। वमन अहयाहा फकअन्नमा अहयान्ना जमीअ, किसी एक जान को बचा लिया जाए तो ऐसा है जैसे सारे के सारे इंसानों को बचा लिया। एक जान की ये कद्र है इस्लाम के अंदर, किसी एक लाइफ की ये वैल्यू है इस्लाम के अंदर। माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, हम ये देखते हैं कि इस्लाम ने वैल्यू ऑफ लाइफ ये बताया। सही बुखारी में हदीस है, सबसे पहली चीज जिसका हिसाब होगा कयामत के दिन वो है लाइफ के ताल्लुक से, जो जाने कत्ल की गई। स्कॉलर्स ने एक्सप्लेन किया है कि अलग अलग हदीसों में जो अलग अलग वर्ड्स आए हैं, कहीं सलाह जिक्र है तो इबादत की जहां चेकिंग होगी वहां पर सलाह की बात है, लेकिन जहां पर हुकूकुल इबाद की बात है तो सबसे पहले जिस चीज की चेकिंग होने वाली है, जिस चीज का इंसाफ होने वाला है इंसानों के दरमियान, वो लाइफ के ताल्लुक से है। इस्लाम ने तो लाइफ की ये वैल्यू बताई है कि हम देखते हैं मन कतल मुआहदन, सही बुखारी की हदीस है, किसी ने अगर एक ऐसे शख्स का कत्ल कर दिया जो मुआहद है, मतलब जिसके साथ में मुआहदा है, ट्रीटी है, अगर ऐसे एक इंसान का कत्ल किया जाता है उस शख्स को जन्नत की खुशबू भी नहीं मिलेगी। मुस्लिम अहमद की सही हदीस है, मन कतल रजुलन मिन अहलि जिम्मा, जो किसी एक ऐसे शख्स का कत्ल करता है जो अहलु जिम्मा में से है, मतलब एक नॉन मुस्लिम है जो एक इस्लामिक स्टेट में रहता है, ऐसे किसी पर्सन का कत्ल किया जाए तो ऐसा है कि उसे जन्नत की खुशबू भी नहीं मिलेगी। मतलब इन द लाइफ आफ्टर डेथ जो जन्नत की खुशबू है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया इतने इतने सालों के डिस्टेंस से जन्नत की खुशबू मिल जाएगी, मतलब एक डिस्टेंस है जो आदमी सफर कर रहा है और उतने साल दूर है तो भी उसे जन्नत की खुशबू मिलेगी, लेकिन इस शख्स को जन्नत की खुशबू भी नहीं मिलेगी क्योंकि उसने एक ऐसा काम किया है। लेकिन हम देखते हैं कि यहां पर कितनी सारी जानों का कत्ल किया जाता है और कितनी सारे प्रॉब्लम्स है। मेरे डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, फैक्ट ये है कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के भेजे हुए एक सच्चे रसूल हैं, जो सारे रसूलों के प्रॉफिट्स, मैसेंजर्स, मार्गदर्शक, उस सीरीज में लास्ट मैसेंजर है। उनके पास वो मैसेज था जिससे सारे इंसानों के अंदर अमन, शांति, सच्चाई का पैगाम, इंसानों का ताल्लुक उनके क्रिएटर के साथ जोड़ा जाए, वो मैसेज के साथ वो आए थे। और उन्होंने कई प्रोफेसीज की, उन्होंने कई पेशन गोइयां की, और हम देखते हैं कि कई सारी जो ये पेशन गोइयां हैं जो ऑलरेडी सच्ची हो चुकी है और कयामत तक होती रहेगी। कुरान खुद एक बहुत बड़ा प्रूफ है सारे वो इंसानों के लिए जो चेक करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, बल्कि सारे इंसानों को इन्वाइट किया गया कुरान की तरफ। उन्होंने प्रोफेसाइज किया था कि कुछ ऐसे लोग आएंगे जिनके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, सही बुखारी की हदीस है, कि वो कुरान पढ़ेंगे लेकिन कुरान उनके हलक, उनकी थ्रोट से आगे नहीं बढ़ेगा, मतलब उसके अंदर, उनके अंदर वो अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी, उनके अंदर वो वर्सेस पढ़ना होगा, पढ़ेंगे लेकिन उसके अंदर से अंडरस्टैंडिंग करेक्ट नहीं होगी। अब हम आते हैं आइसिस के टॉपिक पे वापस। देखिए माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, मुस्लिम्स के अंदर बहुत सारे ग्रुप्स हैं, हम जानते हैं मुस्लिम्स में बहुत सारी अंडरस्टैंडिंग है, लेकिन आइसिस के ताल्लुक से एक बात है कि सारे के सारे मुस्लिम्स, चाहे जिस किसी अंडरस्टैंडिंग के हैं, सब के सब उसे गलत कहते हैं। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मेरी उम्मत गुमराही में जमा नहीं होगी, सबके सब अगर यूनानिमस हो गए वो चीज़ रॉन्ग नहीं होगी। तो हम देखते हैं ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें फुल यूनानिमिटी है, और हम ये देखते हैं कि स्कॉलर्स में कोई स्कॉलर नहीं है जो उन्हें बैक कर रहा है, और जो उनके पास है वो एक पर्टिकुलर मेथडोलॉजी है। और अगर गौर किया जाए वो कौन सी मेथडोलॉजी है, वो मेथडोलॉजी है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया और वार्न किया और कहा कि ये जो लोग होंगे जो खवारिज होंगे, इस्लाम से बाहर निकल जाएंगे, वो लोग इस्लाम से बाहर निकल जाएंगे, ये वाटर से बाहर निकल के पॉइजन की कैटेगरी में चले जाएगा, अगर थोड़ा पॉइजन चला गया तो वाटर की कैटेगरी से बाहर चले गया। तो हम देखते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि वो लोग बाहर चले जाएंगे कैसे। देखिए उनके अंदर कुछ ऐसा बड़ा प्रॉब्लम है जिसकी वजह से पूरी दुनिया के अंदर अमन शांति विनाश करने वाले लोग होंगे वो, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया, और उनकी टीचिंग से कॉन्ट्रडिक्ट करने वाली बातें हैं इनकी। खवारिज की मेथडोलॉजी और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेथडोलॉजी में बहुत फ़र्क है। तो हम देखते हैं कि क्या मेथडोलॉजी खवारिज की। देखिए इसमें समझना बहुत ज़रूरी है सारे इंसानों के लिए, क्योंकि नंबर वन सारे इंसानों का कत्ल करना वो जायज़ समझते हैं। खवारिज और आइसिस की ये मेथडोलॉजी है कि वो लोग जायज़ समझते हैं कि इनोसेंट सिविलियंस को जाके मारा जाए। उनकी ये मेथडोलॉजी है जो उनकी राइटिंग्स, उनकी मैगजीन्स, उनकी वीडियोज से क्लियर है, वो परमिसिबल समझते हैं किसी भी मासूम इंसान को दुनिया में कहीं पे भी जाके मार दिया जाए, इट्स परमिसिबल। नॉन मुस्लिम्स और नॉन मुस्लिम्स, क्या आपको पता है कि 99.99% ऑफ मुस्लिम्स उनके नजदीक नॉन मुस्लिम है। 99.99% मुस्लिम्स यानी उनके अलावा बाकी जितने भी दुनिया में है जो 99.99% मुस्लिम्स है वो सब के सब काफिर है अकॉर्डिंग टू देम। और ये उनकी एक पर्टिकुलर फ्लॉड थिंकिंग है जिसकी वजह से वो कहीं पर किसी को भी मारेंगे। फैक्ट तो ये है कि उन्होंने जितने मुस्लिम्स को मारा है
उतने नॉन मुस्लिम्स को नहीं मारा है. फैक्ट तो यह है कि जितना टेररिज्म उन्होंने मुस्लिम्स में फैलाया है, और हम देखते हैं रमजान अटैक्स में देखा गया कि उन्होंने खुद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिटी मदीना को भी नहीं छोड़ा, उसे भी एक परमिसेबल टारगेट समझा, जबकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस चीज के बारे में खास मकाम बताया था कि यहां पर जो शख्स फसाद करेगा अल्लाह उस शख्स को बर्बाद करेगा. तो हम ये देखते हैं कि ये वो ग्रुप है जो मुस्लिम्स के लिए बहुत बड़ा टेरर है, जो हम देखते हैं पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, और इनके प्रॉब्लम को समझना, आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है. क्यों? क्योंकि अगर हम जहर को कहेंगे पानी है, जहर को पानी का प्रोपेगेंडा देंगे, तो आपने लोगों के साथ एक जुल्म किया. जुल्म ये किया कि पानी तो नेसेसिटी ऑफ लाइफ है, पानी को अगर जहर कह दिया जाए, जहर को पानी कह दिया जाए, तो दोनों प्रॉब्लम है. इंसाफ की बात क्या है? जहर को जहर कहना होगा और पानी को पानी कहना होगा. तो हमें देखना होगा फेयरनेस डिमांड्स दैट वी शुड स्पीक फैक्ट्स अबाउट द सिचुएशन एंड प्रेजेंट इट बिफोर द वर्ल्ड. तो यहां पर यह है कि ये दुनिया के अंदर हम देख रहे हैं कि बहुत सारे प्रोपेगेंडा चल रहे हैं, और वो प्रोपेगेंडा के अंदर कई सारी चीजें आप देख सकते हैं. मेरे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, हम ये देखते हैं कि वो लोग कह रहे हैं कि आओ इराक, आओ हिजरत करो टूवर्ड्स इराक. लेकिन इराक एंड सीरिया की हाफ पॉपुलेशन, सीरिया की हाफ पॉपुलेशन वहां से हिजरत करके जा रही है, और जाने वालों की प्रॉपर्टी और माल को लूटना उन्होंने जायज बना रखा है. तो हम ये देखते हैं कि ये सारी चीजें, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या इस्लाम है, या ये एंटी इस्लामिक या अन इस्लामिक चीजें हैं. फर्दर हम ये देख रहे हैं कि आइसिस की जो थिंकिंग है और जो मेथोडोलॉजी है वो क्लियर है. उनकी मेथोडोलॉजी है तकफीर की, और तकफीर की मेथोडोलॉजी क्या होती है जानना बहुत ज़रूरी है. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका जो उन्होंने सिखाया कि उन्होंने वैल्यू करना सिखाया. अगर किसी शख्स से गलती होती है तो टॉलरेंस एक चीज़ होती है भाई. टॉलरेंस की अंडरस्टैंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है. टॉलरेंस के अंदर एक टॉलरेंस होती है कि एक इशू के अंदर मेरा ये व्यू है, आपका ये व्यू है, आपने रिसर्च किया, मैंने रिसर्च किया, हम दोनों अलग अलग व्यूज पे आए, तो इवन इफ आई डोंट अग्री विथ योर व्यू, आई एम टॉलरेंट विथ योर व्यू. मतलब दोनों में रवादारी हो, दोनों में एक दूसरे के साथ रहने का एक मिजाज हो. आप देखेंगे आइसिस की बात यह है कि जो भी उनके किसी भी व्यू से अग्री नहीं करता वो नॉन मुस्लिम है, वो काफिर है. उनके यहाँ ये मामला है कि अगर किसी भी इशू के अंदर आप उनके व्यू से डिफर करते हो, यू आर नॉट पार्ट ऑफ देम, यू आर आउट. तो हम देखते हैं कि वो अपने आप को भी नहीं छोड़ते हैं. इसी वजह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशेंगोइयों में हम ये देखते हैं कि उन्होंने ये प्रोफेसाइज किया कि खवारिज बहुत ज़्यादा वक्त तक नहीं रहेंगे. खवारिज का ये मामला है कि हिस्ट्री भी यही रही है कि ये मेथोडोलॉजी जो है बहुत ज़्यादा लंबे वक्त तक नहीं रही है. ये जो हम आज बातें कर रहे हैं ना, ये सब रिडंडेंट हो जाएगा थोड़े टाइम में, क्योंकि खवारिज का ये जो सिस्टम है, क्योंकि वो उस मेथोडोलॉजी क्या है वो थोड़े टाइम में एंड होने वाला है, क्योंकि ये ज़्यादा सर्वाइव नहीं हो सकते हैं. जब वो सबको कह देते हैं ये सब काफिर हैं, फिर फाइनली क्या होता है, वो खुद बच जाते हैं, तो फिर एक दूसरे के ऊपर भी वो गन चलाना शुरू कर देते हैं. तो हम ये देखते हैं कि ये चीज़ ज़्यादा दिनों तक सर्वाइव नहीं हो सकती. लेकिन क्या करें कि एक प्रोपेगेंडा है जिसकी वजह से कुछ मासूम से लोग, जिनके अंदर कुछ एक अच्छाई का जज्बा होता है, वो उससे मिसगाइड हो जाते हैं. हमें अब्दुल्लाह इब्ने मसूद के वर्ड्स याद आ रहे हैं. हम देखते हैं कि अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदिल्लाहु अन्हु, कंपेनियन ऑफ द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबी रसूल, उन्होंने फरमाया कम मिन मुरीदिन लिल खैरी लन युसिबहु. बहुत सारे अच्छा चाहने वाले लोग हैं जो उसे पाते नहीं हैं. अच्छा चाहना एक बात है, उसे पाना दूसरी बात है. प्रोपेगेंडा एक बात है, उस चीज तक पहुंचना दूसरी बात है. हम ये देखते हैं कि उनमें कोई स्कॉलर नहीं है. कैसे स्कॉलर नहीं है? ये स्कॉलर क्यों नहीं है वहां पर? क्योंकि जब स्कॉलर्स होते हैं तो दे अंडरस्टैंड द होल. देखिए, एक शख्स एक आयत को निकाला है आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट कर रहा है, एक हदीस को निकालकर आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट कर रहा है. आप ये देखिए मेरे ब्रदर्स, एक ऐसा वर्जन ऑफ इस्लाम उन्होंने प्रोड्यूस किया जिससे दुनिया के लोग नफरत करें. फैक्ट ये होगा कि स्ट्रैटेजी बनाने वालों की शायद स्ट्रैटेजी ये होगी कि लोग इस्लाम से भी नफरत करेंगे, लेकिन अल्लाह का प्लान अलग होता है, क्योंकि सच्चाई बोलने वालों को सच्चाई बोलने का मौका मिलता है और इन लोगों की वजह से मिल पड़ता है. तो हम ये देखते हैं कि उनकी स्ट्रैटेजी ये है, एक ऐसी अंडरस्टैंडिंग ऑफ इस्लाम जिससे लोग नफरत करें. यहाँ पर क्या किया जा रहा है? लोगों को मारा जा रहा है, उनकी प्रॉपर्टी लूटना जायज़ समझा जा रहा है. यजीदी विमेन के ताल्लुक से अगर आप देखें, उन्होंने जो किया, जो अंडरस्टैंडिंग उन्होंने अप्लाई की कि क्या होता है भाई, डॉक्टर होना अच्छी बात है, लेकिन डॉक्टर्स में कुछ ऐसे भी तो डॉक्टर्स होते हैं जो लोगों की किडनी और ऑर्गन्स निकाल के इलीगली बेच देते हैं, तो ऐसे भी डॉक्टर्स होते हैं, तो हम सब डॉक्टर्स को गलत कहेंगे. पानी में कोई ऐसा भी पानी होता है जो जहरीला पानी होता है, तो सब पानी को गलत बोलेंगे. तो हम देखते हैं कि इनका क्या मामला है. आइसिस का मामला यह है कि उन्होंने कुछ ऐसी चीजें ली विच इज नॉट रियली इस्लाम. हम देखते हैं द रियल स्कॉलर्स ऑफ इस्लाम ने इस चीज को कंडेम किया है, जो अंडरस्टैंडिंग उन्होंने क्रिएट की और फॉलो की, उस चीज को कंडेम किया है, और किस तरह से जो सारी जो टॉपिक्स है जो इससे सारे रिलेटेड है, और किस तरह की अंडरस्टैंडिंग उन्होंने प्रमोट की, वो अंडरस्टैंडिंग लोगों में आम होने की वजह से ये एक चीज सही समझी जाने लगी. फाइनली कंक्लूजन में मैं ये कहूंगा, और कंक्लूजन थोड़ा लंबा है, कंक्लूजन में मैं ये कहूंगा
एक और फैक्ट आदमी को गौर करना चाहिए, एक इंसान को. हम ये देखते हैं कि आज और कई सालों से एक स्ट्रगल चल रहा था दुनिया में. दुनिया में एक स्ट्रगल चल रहा था. एक तरफ सर्टन कंट्रीज थी जिन्हें सर्टन दूसरी कंट्रीज पर हुकूमत करनी थी. एक सर्टन स्ट्रगल पैदा हुआ. उस स्ट्रगल के बाद में आइसिस दुनिया में क्रिएट हो रहा है. अब ये जो आया उसकी सर्कमस्टांसिस भी देखनी चाहिए, और अजीब सर्कमस्टांसिस है. हम ये देखते हैं कि किस तरह से ऑन द प्लेटर उन्हें सिटीज के सिटीज मिल गई, और हम ये देखते हैं कि किस तरह से ऑन द प्लेटर बहुत सारा इक्विपमेंट मिल गया उन्हें, मिलिट्री इक्विपमेंट. फाइनली आप अगर उनकी वीडियो एडिटिंग देखें, अगर आप उनके एनिमेशन देखें, आप उनके प्रोडक्शन देखें, वहां इराक के डेजर्ट में वो लोग हाउ आर दे डूइंग दिस, उनके पास इतने अच्छे यूनिफॉर्म्स कहां से आ रहे हैं कंटिन्यूसली, ये कहां से हो रहा है. तो हम ये देख रहे हैं कि कई सारी चीजें हैं विच पॉइंट के कुछ तो यहां पर सेटिस्फैक्ट्री नहीं है. एंड आई वॉन्ट टू अपील टू द इनसेंट मुस्लिम मासेस कि हम सबको यूनानिमसली खड़े होकर इस अन इस्लामिक स्टेट को एक्सपोज करना होगा, इसके ताल्लुक से अंडरस्टैंडिंग लोगों में आम करना होगा, ताकि कोई भी इस चीज के ताल्लुक से मिसगाइड ना हो. हम ये देख रहे हैं कि यहां पर एक ऐसा सिचुएशन है कि सब फैसिलिटीज तो उन्हें मिल गई, और आप देखेंगे, मैं एक ही इंसिडेंट बताता हूं, ये पूरी सीरीज है, किस तरह से उनकी वीडियोस चलती रही, किस तरह से उन्हें प्रोमिनेंस मिलती रही, किस तरह से वहां जाने वाले लोगों के इंटरव्यूज आते रहे, किस तरह से वो हाईलाइट होते रहे. फॉर व्हाट, फॉर व्हाट, क्यों इतना इंपॉर्टेंस दे रहे हो उन्हें, उतनी इंपॉर्टेंस क्यों दे रहे हो उन्हें, इग्नोर करके वहां खत्म कर दो, ये स्ट्रैटेजी होनी चाहिए थी. क्यों मीनिंगफुल तरह के अटैक्स नहीं किए गए. हम देख रहे हैं कि ये वर्ड्स मैं अपने वर्ड्स में नहीं कहूंगा, व्लादिमीर पुतिन के वर्ड्स में कहूंगा. अगर आप यूट्यूब में जाकर पुतिन और आइसिस सर्च करें, आपको ये वीडियो दिख जाएगी, मोर देन अ मिलियन व्यूज है. पुतिन ने सवाल पूछा कि इतने सारे जो एयर रेड्स हो रहे हैं, सपोजिटली मोर देन 3000 एयर रेड्स उस वीडियो के टाइम तक हो चुके थे. तो पुतिन ने सवाल पूछा कि ये जो एयर रेड्स इतने सारे हो रहे हैं, आइसिस के पास जो ऑयल वेल्स हैं उनके कंट्रोल में, जिससे डेली के मोर देन 100,000 बैरल्स निकल रहे हैं, जिससे उनकी इतनी सारी इनकम हो रही है, ये ऑयल वेल्स को क्यों बॉम्ब नहीं किया जा रहा है? कौन पूछ रहा है सवाल? रशिया का हेड पूछ रहा है. उसका जवाब फाइनली देना पड़ा. तो जवाब यह आया, हम इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि एयर पॉल्यूशन हो जाएगा. हाँ, एयर पॉल्यूशन हो जाएगा, इतना पॉल्यूशन अच्छी बात नहीं है. हालांकि इराकी ऑयल वेल्स में जितना ऑयल है उससे 20 टाइम्स ज्यादा ऑयल कुवैती ऑयल वेल्स में था, और जब कुवैती ऑयल वेल्स जली थी उस टाइम की बात है कि जो टोटल एयर पॉल्यूशन था उसका आई थिंक अबाउट जो रिपोर्ट्स आया 2% वाज ड्यू टू द कुवैती ऑयल वेल्स. तो आज यहां पे 1/10 गिनेंगे तो उसका क्या होगा, 1/20 देखेंगे तो क्या होगा, 0.1% ऑफ द टोटल पॉल्यूशन होगा उस वजह से, अगर ये होता है तो. हम ये देखते हैं कि ऑयल कंटिन्यूसली निकलता रहा, कंटिन्यूसली इलीगल तरीके से जाके बिकता रहा, कहां कहां हमें इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं कहां कहां बिकता रहा कंटिन्यूसली. वो खुद एक बात सोचने वाली बात है, कंटिन्यूस होता रहा. एक कैंपेन चलाई जा रही है, लेकिन वहां पर जहां से रेवेन्यू निकल रहा है उसे नहीं हिट किया जा रहा है. हम ये कह रहे हैं मुस्लिम, जरा प्लीज डोंट बी सो इनोसेंट. आप देखिए वो वीडियोस जो लोग वहां जाके रिटर्न आए हैं, रो रो के बोल रहे हैं कि हम जो जज्बे से गए थे पता चला वहां तो कुछ और ही है. दे आर चीटिंग पीपल, लोगों के जज्बात के साथ खेला जा रहा है. उनके जज्बात जो एक फीलिंग है ना कि इस्लामिक स्टेट एक अच्छा लगता है ना, वो फीलिंग के साथ खेला जा रहा है खलीफा के नाम में. व्हाट डू यू थिंक खलीफा, स्कॉलर्स हैव एक्सप्लेन, खलीफा के रूल्स में से एक रूल है कि जो खलीफा हो उसे मुस्लिम्स आम तौर पे कबूल किए हो. अब थोड़े लोग वहां पे एक खलीफा बना ले, देन इज दिस इज ही इज अ खलीफा. तो ऐसे देखेंगे तो कितने भी खलीफा बन सकते हैं. क्या ये खुद एक रीजन है? तो मेरे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, हम ये देख रहे हैं कि एक तरह से चीटिंग की जा रही है मुस्लिम मासेस के साथ में, और ये हो रही है. और सही चीज ये है, काइंडली सी थ्रू इट, डोंट गेट कैरिड अवे. ये सब चीजें रॉन्ग है. जो सही चीज है ना, लेट्स वैल्यू द फ्रीडम दैट आवर कंट्री इज गिविंग अस. लेट्स वैल्यू दिस फ्रीडम जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हासिल किया. कुरान के वर्सेस है जो वॉर के खिलाफ है, व इन जनहू लिसलमी फजनाह लहा व तवक्कल अलल्लाह. अगर एनिमी भी अमन चाहता है तुम भी अमन चाहो, अल्लाह पे भरोसा करो. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया, सही बुखारी की हदीस है कि ला ततमन्नौ लिकाल अदू, अपने दुश्मन के साथ लड़ाई झगड़ा करने की तमन्ना मत करो, वसल्लल्लाहु अलाफिया, अल्लाह से आफियत मांगो. एंड इफ यू सी आइसिस वीडियोस, गेट देम ऑन, आओ आओ, दिस इज इस्लाम. या तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया वो इस्लाम है, या तो ये इस्लाम है. फैक्ट ये है, दिस इज नॉट इस्लाम. अल्लाह से दुआ, अल्लाह हम सबको, हम सब इंसानों को सिर्फ सच्चाई के लिए, ये जो प्रॉब्लम कॉल्ड आइसिस दुनिया में आज आया है, टेम्पररी है, टाइम बीइंग है, डोंट वरी, बहुत लंबा टाइम नहीं चलेगा, लेकिन ये जो है हम सबको मिलकर इसे काउंटर करके, इसके रॉन्ग प्रोपेगेंडा को डिफीट करने की अल्लाह ताला हम सबको स्ट्रेंथ दे, समझ दे, अंडरस्टैंडिंग दे, और हार्मनी दे एक दूसरे को. जज़ाकअल्लाह खैर, वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह. बारकुल्लाह फिक अखी ज़ैद. और वेरी क्लियरली उन्होंने स्पेल आउट किया, बताया कि ISIS क्यों अन इस्लामिक है, और उन्होंने बाकायदा दीन के दलीलों से
एविडेंस से उन्होंने बताया कि ये एक ऑर्गेनाइजेशन जो है वो अन इस्लामिक क्यों है, किलिंग ऑफ इनोसेंट्स जो है अन इस्लामिक क्यों है। मगर मेरा सवाल आपसे अब ये आता है कि अभी भी क्यों दूसरे जो हमारे कम्युनिटीज़ हैं या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उनके जहन में ये सवाल आता है कि हम एज अ कम्युनिटी क्या कर रहे हैं इस प्रोपेगेंडा को जो आपने बताया या ये जो एक्सट्रीमिज्म जो फैलाया जा रहा है उसको ख़त्म करने के लिए, उसको डी रेडिकलाइज करने के लिए हम क्या कर रहे हैं या कर सकते हैं। मैं बहुत ऑनेस्टली सवाल का जवाब देना चाहता हूँ और बहुत ही डायरेक्ट वर्ड्स में कहूँगा, इन माई हम्बल ओपिनियन हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, हमारी मीडिया थोड़ा पानी और जहर का मिक्सचर कर रहे हैं, जहर को पानी और पानी को जहर का मिक्सअप कर रहे हैं, जिस वजह से बहुत प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। देखिए दोस्तों को, अच्छे लोगों को जो खुद खिलाफ है इस चीज़ के, और ऑनेस्टली खिलाफ है भाई, हम आपको बताने के लिए कभी नहीं करेंगे क्योंकि हमारी सच्चाई है हमारे क्रिएटर के सामने, हम ऑनेस्टली जो बिलीव करते हैं वो हमें बोलना है, यही हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। तो हम ये देखते हैं कि जब हम खुद खिलाफ है, आप भी खिलाफ है, व्हाई आर वी फाइटिंग अमंग आवरसेल्व्स और मिसअंडरस्टैंडिंग्स का पहाड़ क्यों पैदा किया जा रहा है, व्हाई नॉट ज्वाइन टुगेदर, मिलें, अंडरस्टैंडिंग प्रमोट करें, मिल के इस चीज़ को एटलीस्ट इंडिया के हद तक हम खत्म करें। और अगर मिसअंडरस्टैंडिंग्स रखी जाएगी तो फायदा किसका होने वाला है, किसका होने वाला है, फायदा आइसिस का होने वाला है। जब लोग जो उसके खिलाफ है आपस में एनर्जीज वेस्ट करेंगे तो फायदा होने वाला है मिसअंडरस्टैंडिंग प्रमोट करने वाले लोगों का। सही बात तो ये, लेट्स ज्वाइन टुगेदर, लेट्स अंडरस्टैंड ईच अदर, लेट्स सॉल्व द प्रॉब्लम्स, और दुनिया में प्रोपेगेंडा करते हैं, लेट्स गेट रिड ऑफ दिस प्रॉब्लम फॉर वंस, एटलीस्ट फॉर माई कंट्री, और दुनिया में हो जाए फार बेटर। तो लेट्स कम टुगेदर एंड सॉल्व दिस थिंग। और मैं सिर्फ एक अपील कर सकता हूँ, फाइनली सही पॉजिटिव एक्शन आना बहुत जरूरी है फ्रॉम ऑल लेवल्स, पॉलिटिकल लेवल हम देखते हैं कि फ्रॉम द पुलिस एंड इन्वेस्टिगेटिव डिपार्टमेंट्स, फ्रॉम द मीडिया, सबके सब मिलकर लेट अस गेट टुगेदर एंड सॉल्व दिस इशू फॉर वंस, एंड आई होप दैट दिस विल गो अवे, एंड लेट अस नॉट ट्राई टू प्रमोट मिसअंडरस्टैंडिंग्स। द प्रॉब्लम इज नॉट, वी ऑल आर ह्यूमन बींग्स, आप भी इंसान है, मैं भी इंसान हूँ, हम सब इंसान है, सबका मालिक एक है। लेट अस कनेक्ट विद ईच अदर एंड लेट अस सॉल्व द रियल प्रॉब्लम्स रादर देन थिंकिंग ईच अदर टू बी प्रॉब्लम्स। हम समझे आप लोग प्रॉब्लम, आप समझे हम प्रॉब्लम, ये नहीं सोल्यूशन है, जो प्रॉब्लम है उसको प्रॉब्लम समझेंगे। थैंक यू सो मच, बारकुल्लाह फिक, थैंक यू वेरी मच, इंशाल्लाह।